फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Realme 12 प्लस एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जा रही है ना, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी-कभार ऐसा होता है कि हमारे मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय ना आवाज़ जो है नहीं जाती है, तो सबसे पहले इसके लिए आपको फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, आपके फ़ोन में फाइल का ऐप होता है, इस फाइल का ऐप को ओपन कर लेना है। इस ऐप के अंदर आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में सबसे ऊपर ये सिस्टम ऐप लिखा हुआ है ना, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब आपको इस पेज में एंड्रॉइड सिस्टम पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो कैच के सामने डेटा ज़ीरो हो जाता है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो माइक होता है ना, छोटा-सा माइक को आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, माइक में थोड़ी बहुत धूल-मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण कॉल करते समय आवाज़ नहीं जाती है, तो ध्यान रखना है हल्के हाथों से साफ करना है, ठीक है? अगला काम ये करना है, मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू करके ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है? सेटिंग पेज में आपको सबसे ऊपर ये सर्च बार पे टैप करना है। अब यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में सॉफ्टवेयर अपडेट आपको लिखना है, ठीक है? नीचे आपको ये सॉफ्टवेयर अपडेट का ऑप्शन शो होता है, इसे आपको टैप करना है। अब आपको इस पेज पे कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड, इंस्टॉल अगर यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई देता है, तो उसे आपको टैप करके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट करना है, ठीक है? अब देखिए, अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फ़ोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं ना, तब आपको फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना है। फ़ोन को रीसेट करने के लिए फ़ोन का आप सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए, ठीक है? सबसे ऊपर आपको सर्च बार पे टैप करना है, यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है ना? तो आपको नीचे ऑप्शन मिलता है इरेज़ ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट, इस ऑप्शन को टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको इरेज़ ऑल डेटा पे टैप करना है। नीचे आपका पेज आता है, इसमें आपको इरेज़ डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है, इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फ़ोन को ना रीसेट करने से पहले आपको 2 बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, उसका बैकअप ले लीजिए अपने फ़ोन में। और दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रख लेना है। तो ये 2 काम पहले करना है, उसके बाद फ़ोन को रीसेट करना है, ठीक है? तो मेरे बताए हुए तरीका आपको यूज़ करना है, इससे आपकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है ना?